નમસ્કાર બીટીએસ ન્યુઝ માં આપનું સ્વાગત છે હું છું રશ્મિ રાએ એક સમાચારો પર સુરતમાં બંતી બબલી દંપતીએ એક રાજસ્થાની યુવતી સાથે લાખો રૂપિયાની છેતરપિંડી કરી બંતી બબલી એવા વીરાની દંપતીએ યુવતીને આઈપીઓ લોન્ચ કરી તેમાં ભાગીદાર બનાવવાની વાત કરી યુવતીને ફસાવી હતી યુવતી પોતાના રૂપિયાની માંગણી કરતા યુવતીને ધાક ધમકી આપવામાં આવી જેથી યુવતીએ આ મામલે સલાબતપુરા પોલીસ મથકમાં ફરિયાદ નોંધાવી સુરતમાં છેતરપિંડીના કિસ્સાઓ વધી રહ્યા છે અનેક વાર છેતરપિંડીના કિસ્સાઓ પ્રકાશમાં આવતા હોય છે તે સુરતના સલાબતપુરા પોલીસ મથકની હદમાં બનતી બબલી દંપતી એક રાજસ્થાની યુવતીને આઈપીઓ લોન્ચ કરવાની વાતમાં પહોંચાવી રૂપિયા ઓગણચાલીસ લાખ છવ્વીસ હજારની છેતરપિંડી આચરી હોવાની ઘટના સામે આવી છે શેરબજારના આઈપીઓમાં સારો નફો અપાવવાની લાલચમાં છેતરપિંડીની ઘટના સામે આવી છે

તેને ધાકધમકી આપી હોવાની હકીકત પણ યુવતીએ જણાવી છે. જેથી આ મામલે યુવતીએ તારાપુરા પોલીસ મથકમાં આ ઠગ દંપતી વિરુદ્ધ ફરિયાદ આપી હતી. આ વાતની જાણ થતા આરોપીઓ રાતોરાત ઓફિસ બંધ કરીને ફરાર થઈ ગયા હતા. જેના કારણે પોલીસને પણ આરોપીઓ શોધવામાં તકલીફ પડી ગઈ છે. યુવતી હાલ એક જ માંગ કરી રહી છે કે તેના રૂપિયા પોલીસ પરત અપાવે ત્યારે આગામી સમયમાં પોલીસ વધુ શું કાર્યવાહી કરશે તે જોવાનું રહ્યું. સમગ્ર ઘટનામાં અનિલ વિરાણી તથા તેની પત્ની

वहाँ पे मैं जॉब कर रही थी एज ए एम्प्लॉय वहाँ पे मैं काम करती थी पिछले ढाई तीन साल से वहीं पे काम कर रही थी तो एक दिन मैं अपने फ़ोन पे अपने पापा से बात कर रही थी हमारी कोई प्रॉपर्टी थी वो सेल होने के बारे में बात कर रही थी तो अनिल ईरानी वहाँ पे थे और उनकी वाइफ भी वहाँ पर थी तो उन्होंने सब मुझसे डिस्कसन किया क्या है कैसे है तो फिर मैंने उन्हें ये सब कुछ बताया कि हमारी फाइनेंशियली कंडीशन बहुत ख़राब है तो हमें प्रॉपर्टी सेल करनी है तो उसके लिए ये सब बात चल रही थी तो उन्होंने ये चीज़ें सारी सुनी तो आठ दस दिन बाद में मुझे भारती विररानी ने पूछा कि तुम्हारी प्रॉपर्टी सेल हो गई तो मैंने बोला हाँ मैम हो गई है तो बोले ठीक है तो उन्होंने मेरे को एक दिन बिठा के मीटिंग की भारती वीरानी ने अनिल वीरानी ने कि तुम्हारे जो भी पैसे आए हैं हमारा स्टॉक का ऑफिस है लेकिन हम लोग अपना आईपीओ लॉन्च करने वाले हैं तो हमें पार्टनरशिप की ज़रूरत है तो तुम हमारे साथ काम कर रही हो तो हम चाहते हैं कि तुम हमारी पार्टनरशिप में इन्वॉल्व हो जाओ तो मैंने कहा ये तो बहुत बड़ी चीज़ है तो मेरे को घर पे बात करनी पड़ेगी तो मैंने अपने पापा से बात की थी और मैंने फिर पापा को ऑफिस में मीटिंग करवाई थी तो वहाँ पे भारती बिरानी अनिल बिरानी थे उन दोनों ने हमें कन्विंस किया और हमें बोला कि दो तीन महीने में, में मेरा जो सेवी से मैं वहाँ पे अप्लाई कर दूँगा और जो भी प्रोसेस रहेगी आईपीओ की वो मैं पूरी करने वाला हूँ तो आपका दो तीन महीने में पार्टनरशिप भी अपने साथ हो जाएगी और आगे काम भी स्टार्ट हो जाएगा ये सारी बातें उन्होंने मेरे को और पापा को समझाई थी तो फिर हम लोगों ने एग्री किया उसके बाद में हमें जो अमाउंट देनी थी तो हमने उनको अमाउंट दी और सारा ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हमने किया था उनके भारती विरानी के अकाउंट में किया था उसके बाद उन्होंने हमें सिक्योरिटी के हिसाब से चेक दिए थे भारतीय व्यारी ने मेरे को चेक दिए थे और उसके बाद में दो तीन महीने हो गए थे लेकिन वहाँ से कोई भी वैसे रिस्पांस नहीं आ रहा था कि ये मेरा काम स्टार्ट हुआ है कि नहीं हम पूछते थे उन्हें तो हमें कहते थे कि अभी पेपर वर्क बाकी है थोड़ा सा अभी डिले है दिल्ली जाते रहते थे वो तो हमको लगता था कि शायद काम स्टार्ट हो ही जाएगा कुछ ही टाइम में बट नहीं हुआ ऐसे करते करते टाइम बीत रहा था, था। तो हम थोड़ा प्रेशर करते थे कि हमें ज़रूरत है घर खर्च के लिए क्योंकि कुछ भी पैसा जितना भी था हमने सब कुछ उनको दे दिया था उन्होंने सब कुछ उस हिसाब से हमसे ले ही लिया था जहाँ से मिला के तो उसके बाद में हमें वो कुछ दे नहीं रहे थे तो थोड़ा प्रेशर बनाया तो उन्होंने हमको थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत दिया घर खर्च के हिसाब से पैसे हमें मिलते रहे थे अकाउंट के अंदर मेरे उसके बाद और टाइम हो गया था तो मैं उनको रोज़ पूछती थी कि क्या हो रहा है सर कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपको हमें कुछ तो रिस्पॉन्स कीजिए उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया हमें उसके बाद में एक दिन ये सब कुछ उन्होंने सड़ने और स्कैम करके वो यहाँ से चले जाते हैं तो मैं उनके फ़ैमिली में उनके घर पे जाती हूँ तो वहाँ पे भारती विररानी विनोद वीरानी और उनकी बहन टीना वीरानी वहाँ पे रहते हैं मैं उनको पहले से जानती हूँ क्योंकि हमारे ऑफिस में ये लोग आते रहते थे उनकी सिस्टर तो हमारे वहाँ पर ही काम करती रहती थी और उनके फैमिली में भी काफ़ी जैसे उनके चाचा हैं उनके भांजे हैं वो सब वहाँ पर आते रहते थे तो मैं उनके घर पर गई तो विनोद विनोद वीरानी जो उनके पापा हैं उन्होंने वहाँ पे मेरे साथ बहुत बदतमीजी की गाली गुरोज किया मैंने जब उनसे अपने पैसे मांगे तो उन्होंने मुझे बहुत धमकियाँ दी इवन मैं वहाँ पे फर्स्ट टाइम अकेली गई थी सेकेंड टाइम भी मैं वहाँ पे गई थी ता फ़र्स्ट टाइम उन्होंने मुझसे थोड़ा सा रूडली बात किया और मेरे को वहाँ से निकाल दिया सेकेंड टाइम जब मैं उनके घर पर गई थी तब विनोद बिरानी ने और उनकी जो मम्मी थी उन्होंने मेरे साथ बहुत बदतमीजी की थी वहाँ पे और मुझे एकदम धमकाया था वहाँ पे बिठा के कि तेरे पैसे नहीं मिलेंगे तेरे को जो करना है कर तो मैंने कहा था कि मेरी कंडीशन मरने की जैसी हो चुकी है तो उन्होंने मुझे कहा था इधर को मरना है तो जाके बाहर मर हमें उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता नहीं देंगे हम तेरे पैसे तेरे को जो करना है कर ले ये सारी बातें वहाँ पे की थी और उस दिन उसकी मम्मी भी मेरे साथ बहुत ही मतलब ऐसे हाथापाई जैसी सिचुएशन आ गई थी तो वहाँ पर कोई एक बैंक का कोई मैनेजर था वो मेरे जो बॉस था उनका आ, कोई लॉन्च चल रहा होगा तो वो वहाँ पे आए थे सडनली और उन्होंने मेरे को देखा तो उन्होंने मुझे वहाँ से सेव किया और मैं वहाँ से फिर निकल गई उसके बाद में फिर मैंने वहाँ पे नहीं गई उनको कॉल करती थी बट वो मुझे कॉल पे कोई रिस्पॉन्स नहीं करते थे उसके बाद में फिर मैंने पुलिस केस किया था